तांबोळी तर्फे हज दोन हजार चोवीसमध्ये सामील झालेले हज यात्रेकरू सुखरूप परत पोहोचले अहमदनगर येथील तांबोळी टूरच्या वतीने आज हज दोन हजार चोवीसमध्ये सामील होण्यासाठी मुंबई येथून एअरपोर्टवरून जेहाद मक्का साठी ग्रुप रवाना झाला होता संपूर्ण चाळीस दिवसांचा प्रवास ज्यामध्ये मक्का मुकरमा येथे पोहोचल्याबरोबर उमरा हज यात्रेचे दिवस त्यानंतर खाने काबा येथे जवळ राहून प्रार्थना नमाज पठन दुवा त्यानंतर मदीना मुनवरा येथे मुक्काम तिथे जियारात आणि नमाज पठण इत्यादी धार्मिक विधी उरकून शेवटी सर्व यात्रे करू एकवीस जुलै दोन हजार चोवीस रोजी मुंबई येथे सुखरूपपणे परतले अशी माहिती हाजी शौकत तांबोळी यांनी दिली प्रतिनिधि अजर सैयद नगर न्यूज़ ट्वेंटी फोर अहमद नगर वालेकुम हज दो हजार चौबीस को अल्लाह करम से तमुली टूर्स एंड ट्रांसप्राइट लिमिटेड जानिब से हज का ग्रुप एक सौ एक चाज करम का ग्रुप रवाना हुआ था अल्लाह करम से और उस टूर का खादिम ने हैसियत से हम 11 जून 2000 चौबीस को सऊदी एयरलाइंस के फ़्लाइट के जरिए मक्का मक्रम पहुंचे थे और अल्लाह के सर से ग्यारह जून से लेकर तो तकरीबन तो चालीस दिन का सफ़र कर कर इक्कीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को सऊदी एयरलाइंस के जरिए मदीना से बॉम्बे के लिए फ़्लाइट थी और उसके ज़रिए कराम पखरी से चालीस दिन का सफर पूरा करके आ गया मक्ा मक्रम है चालीस दिन के दौरान में ये पहला क़्याम इनका रसिफा मोहल्ला में था बाद में मक्का टावर में था हरम शरीफ के पास में जो जीरो डिस्टेंस है और मदीना के अंदर मदीना उडिस्ट होटल में तकरीबन चालीस दिन का लिया गए और अल्लाह करम से इस साल में तमाम जितनी हमने सौलत की बातें हो गई थी अल्लाह करम से अल्लाह तबारा ने सौलतें के पूरा करने में आसानी कर दी और बखेरी से तमाम करम अपने अलग में आपे हैं नवीन बातियाँ ताज़ा घड़ामोड़ियों आज अपने चैनल ला सब्सक्राइब करा